हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, प्रणाम, नमस्कार। मैं दिनेश रावत देवभूमि उत्तराखंड से आप सभी लोगों का एक बार दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने नए ब्लॉग में। मेरा आज का ब्लॉग बड़ा प्यारा, सुमधुर और दर्शनीय है कि मेरे पहाड़ों में झमाझम बारिश हो रही है। और बारिश के सीज़न में देखिए कि मौसम कैसा दिख रहा है आपको, हरियाली कैसी दिख रही है और सुंदरता देखिए मेरे पहाड़ों में बारिश के सीज़न में कितना मधुर सुहावना मौसम लग रहा है। और बारिश के दिन देखिए हल्की फुल्की बारिश हो रही है, ज़ोर की भी नहीं हो रही है और हल्की फुल्की बारिश में मौसम एकदम से सुहावना हो गया है। तो दोस्तों, ये है मेरे पहाड़ में बारिश के नज़ारे। आप लोग भी एंजॉय करें और चैनल को भी ज्वाइन करें। नए पर्सन जो भी होंगे तो चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ में, और अप्रिशिएट करिएगा मुझे, क्योंकि आप लोग समझते ही हैं कि मैं क्या हूँ, कैसा हूँ। और नए पर्सन जो होंगे तो समझ ही जाएंगे। मेरी किसी न किसी वीडियो में जाकर देख लेना कि मैं क्या हूँ, कौन हूँ, कैसा हूँ, जो आप लोगों को एंटरटेन करता हूँ, आप लोगों का मनोरंजन करता हूँ और आप लोगों के बीच में अपने पहाड़ों के वीडियोस लाता हूँ और अपने पहाड़ों के नेचर के बारे में बताता हूँ। नेचर, क्लाइमेट, एडवेंचर और एटमॉस्फेयर, हर चीज़ के बारे में बताने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, चैनल में बने रहें और चैनल की शोभा भी बढ़ाएं और देखते रहें ब्लॉग को। धन्यवाद।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको बारिश का दृश्य मेरे पहाड़ों में आपको वीडियो के द्वारा दर्शाया गया है। और वीडियो में दर्शाया गया दृश्य पहाड़ों में बारिश का अच्छा लगा होगा तो चैनल को ज्वाइन करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट भी करना और ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ में जुड़े रहना। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, सी यू अगेन इन माय नेक्स्ट